हेलो दोस्तों, फार्मा अप 65 में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम खांसी में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला एक सिरप के बारे में जानेंगे जिसे हम ग्रिलिंटस सिरप के नाम से जानते हैं। आगे वीडियो में हम इसके बेसिक यूज, डोज, साइड इफ़ेक्ट तथा सावधानियों के बारे में जानेंगे। ग्रिलिंटस सिरप खांसी की दवा है जिसका निर्माण फ्रेंको इंडिया फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी करती है। यह मार्केट में 115 रुपया से लेकर 117 रुपया में आसानी से मिल जाता है। इस सिरप में जो साल्ट कॉम्पोजिशन है उसमें अमोनियम क्लोराइड 60 mg, क्लोरफेनिरामाइन मलिएट 2.5 mg, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg और गुआइफेंसिन 50 mg के स्ट्रेंथ में उपलब्ध रहता है। ग्रिलिंटस सिरप काम कैसे करता है तो जो इसमें अमोनियम क्लोराइड और गुआइफेंसिन एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम यानी कफ की चिपचिपाहट को कम करता है और वायु मार्ग से कफ को निकालने में मदद करता है। और क्लोरफेनिरामाइन एक एंटी एलर्जिक है जो एलर्जी के लक्षणों को कम करता है तथा डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन एक खांसी सपरसेंट है जो मस्तिष्क में खांसी के केंद्र को एक्टिविटी को कम करके खांसी से राहत देता है। ग्रिलिंटस सिरप का उपयोग खांसी, सूखी खांसी और खांसी के साथ हुए कफ को बाहर निकालने में यूज किया जाता है। ग्रिलिंटस सिरप कई दवाओं से मिलकर बना है जो मोटे म्यूकस को ढीला करने में मदद करता है जिससे खांसी आसानी से ठीक हो जाता है तथा यह एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में खराश रहना, इन सब में इसका यूज किया जाता है। इस सिरप का सेवन 5 से 10 ml दिन में 2 से 3 बार यूज करने की सलाह दी जाती है। बच्चों में इसका प्रयोग करने से पहले डॉक्टर से सलाह ले लें। इस सिरप का जो मेन साइड इफ़ेक्ट है उसमें व्यक्ति को पेट में दर्द, डायरिया, उल्टी, नींद आना, सिर दर्द, चक्कर आना, एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है। इस सिरप के वार्निंग्स और प्रिकॉशन के बारे में बात करें तो इसका यूज प्रेगनेंसी में ना करें या करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ले लें। स्तनपान कराने वाली महिलाओं में इसका उपयोग सुरक्षित माना जाता है क्योंकि इस दवा का कोई गंभीर प्रभाव बच्चों तक नहीं पहुंचता है।